मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, ये जानकर आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होने वाला है। क्या बात है? नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मूवीज में जो हॉर्स के दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस कोकोनट को कुछ इस तरीके से पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, आपने माइनक्राफ्ट तो जरूर खेला होगा और इस गेम में ऐसे चलने की आवाज तो जरूर सुने होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये चलने की आवाज असल में ऐसे बनाई जाती है। नंबर 3, मैं ये शर्त लगाता हूँ कि मूवीज में आपको डायनासोर से कम उसकी आवाज से ज्यादा डर लगता होगा। वेल, ऐसा इसलिए क्योंकि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायंस के दहाड़ने की आवाज और लेपर्ड की आवाज जैसे कई जानवरों की अलग अलग आवाजों को इकट्ठा करके उन्हें मर्ज कर दिया जाता है और एडिटिंग के थ्रू उन्हें ज्यादा से ज्यादा डरावना बना दिया जाता है, तभी हमें ये साउंड इतनी डरावनी सुनाई देती है।